भक्त अमरनत मुकुट सुमणियों की सुप्रभा का जो भासक, पाप रूप अति सघन तिमिर का ज्ञान दिवाकर सानासक। भव जल पतित जनों को जिसने दिया आदि में अवलंबन, उनके चरण कमल को करते सम्यक बारंबार नमन। उनके चरण कमल को करते सम्यक बारंबार नमन। उनके चरण कमल को करते सम्यक बारंबार नमन। सकल वांगमय तत्वबोध से उद्भव पटुतर धी धारी, उसी इंद्र की स्तुति से है वंदित जग जन मनहारी। अति आश्चर्य की स्तुति करता उसी प्रथम जिन स्वामी की, जगनामी सुखधामी तद्भव शिवगामी अभिरामी की। स्तुति को तैयार हुआ हूँ मैं निर्बुद्धि छोड़ के लाज, विज्ञ जनों से अर्चित हैं प्रभु मंद बुद्धि की रखना लाज। जल में पड़े चंद्र मंडल को बालक बिना कौन मतिमान, सहसा उसे पकड़ने वाली प्रबलेच्छा करता गतिमान। हे जिन चंद्रकांत से बढ़कर तो गुण विपुल अमल अतिश्वेत, कह न सके नर हे गुण सागर सुर गुरु के सम बुद्धि समेत। मक्र नक्र चक्रादि जंतुयुत प्रबल पवन से बढ़ा अपार, कौन भुजाओं से समुद्र के हो सकता है पर ले पार। वह मैं हूँ कुछ शक्ति न रख कर भक्ति प्रेरणा से लाचार, करता हूँ स्तुति प्रभु तेरी जिसे न पौर्वा पर्य विचार। निज सुसुकी रक्षार्थ आत्मबल बिना विचारे क्या न मृगी, जाती है मृगपति के आगे प्रेम रंग में हुई रंगी। अल्प श्रुत हूँ श्रुतवानों से हास्य कराने का ही धाम, करती है वाचाल मुझे प्रभु भक्ति आपकी आठों याम। करती मधुर गान पिक मधु में जग जन मन हर अति अभिराम, उसमें हेतु सरस फल फूलों से युत हरे भरे तरुआम। जिनवर की स्तुति करने से चिर संचित भविजन के पाप, पल भर में भग जाते निश्चित इधर उधर अपने ही आप। सकल लोक में व्याप्त रात्रि का भ्रमर सरीखा काला धाम, प्रातः रवि की उग्र किरण लख हो जाता क्षण में प्राणान। मैं मतिहीन दीन प्रभु तेरी शुरू करूं स्तुति आह्वान, प्रभु प्रभाव ही चित्त हरेगा संतों का निश्चय से मान। जैसे कमल पत्र पर जल कण मोती कैसे आभावान, दीपते हैं फिर छिपते हैं असली मोती में हे भगवान। दूर रहे स्तोत्र आपका जो कि सर्वथा है निर्दोष, पुण्य कथा ही किंतु आपकी हर लेती है कलमस को।
प्रभा प्रफुल्लित करती रहती सर के कमलों को भरपूर। फेंका करता सूर्य किरण को आप रहा करता है दूर। त्रिभुवन तिलक जगत पति है प्रभु सद्गुरुओं के है गुरुवर। सद्भक्तों को निज सम करते इसमें नहीं अधिक आश्चर्य। स्वाश्रित जन को निज सम करते धनी लोग धन धरनी से। नहीं करें तो उन्हें लाभ क्या उन धनिकों की करनी से। हे अनिमेष विलोकनीय प्रभु तुम्हें देख कर परम पवेद। तोषित होते कभी नहीं है नयन मानवों के अन्यत। चंद्र किरण सम उज्ज्वल निर्मल क्षीरोदधि का कर जलपान। कालोदधि का खारा पानी पीना चाहे कौन पुमान। जिन जितने जैसे अणुओं से निर्माण प्रत प्रभु तेरी दे। थे उतने वैसे अणु जग में शांत राग में निसंदेह। हे त्रिभुवन के सिरोभाग के अद्वितीय आभूषण रूप। इसीलिए तो आप सरीखा नहीं दूसरों का है रूप। कहाँ आपका मुख अति सुंदर सुर नर उरग नेत्रहारी। जिसने जीत लिए सब जग के जितने थे उपमाधारी। कहाँ कलंकी बंक चंद्रमा रंक समान कीट सादीन। जो पलास सा फीका पड़ता दिन में हो कर के छवि छीन। तो गुण पूर्ण शशांक कांतिमय कला कलापों से बढ़ के। तीन लोक में व्याप्त रहे हैं जो कि स्वच्छता में चढ़ के। बिचरे चाहे जहाँ की उनको जगन्नाथ का एक आधार। कौन माई का जाया रखता उन्हें रोकने का अधिकार। मद की छकी अमर ललनाएं प्रभु के मन में तनिक विकार। कर न सकी आश्चर्य कौन सा रह जाती है मन को मार। गिर गिर जाते प्रलय पवन से तो फिर क्या वह मेरु शिखर। हिल सकता है रंच मात्र भी पाकर झंझावात प्रखर। धूम न बत्ती तेल बिना ही प्रकट दिखाते तीनों लोग। गिर के शिखर उड़ाने वाली बुझा न सकती मारुत झोंक। तिस पर सदा प्रकाशित रहते गिनते नहीं कभी दिन रात। ऐसे अनुपम आप दीप हैं स्वपर प्रकाशक जग विख्यात। अस्त न होता कभी न जिसको ग्रस पाता है राहु प्रबल। एक साथ बतलाने वाला तीन लोक का ज्ञान विमल। रुकता कभी प्रभाव न जिसका बादल की आकर के ओट। ऐसी गौरव गरिमा वाले आप अपूर्व दिवाकर कोट। मोह महात्म दलने वाला सदा उदित रहने वाला। राहु न बादल से दबता पर सदा स्वच्छ रहने वाला। विश्व प्रकाशक मुख सरोज तब अधिक कांतिमय शांति स्वरूप। हे अपूर्व जग का शशि मंडल जगत शिरोमणि शिव का रूप। नाथ आपका मुख जब करता अंधकार का सत्यानाश। तब दिन में रवि और रात्रि में चंद्र बिंब का विफल प्रयास।
धान्य खेत जब धरती तल के पके हुए हों अति अभिराम, शोर मचाते जल को लादे हुए घनों से तब क्या काम। जैसा शोभित होता प्रभु का स्वपर प्रकाशक उत्तम ज्ञान, हरिहरादि देवों में वैसा कभी नहीं हो सकता भान। अति ज्योतिर्मय महारतन का जो महत्व देखा जाता, क्या वह किरणाकुलित कांच में अरे कभी लेखा जाता। हरिहरादि देवों का ही मैं मानूं उत्तम अवलोकन, क्योंकि उन्हें देखने भर से तुझसे तोषित होता मन। हे परंतु क्या तुम्हें देखने से है स्वामिन मुझको लाभ, जन्म जन्म में लुभा न पाते कोई यह मेरा अभिताप। सो नारी सो सुत को जनती रहती सो ठोर, तुमसे सुत को जनने वाली जननी महती क्या है और। तारागण को सर्व दिशाएं धरे नहीं कोई खाली, पूर्व दिशा ही पूर्ण प्रतापी दिनपति को जनने वाली। तुमको परम पुरुष मुनि माने विमल वर्ण रवि तमहारी, तुम्हें प्राप्त कर मृत्युंजय के बन जाते जन अधिकारी। तुम्हें छोड़ कर अन्य न कोई शिवपुर पथ बतलाता है, किंतु विपर्य मार्ग बताकर भव भव में भटकाता है। तुम्हें आद्य अक्षय अनंत प्रभु एकानेक तथा योगी, ब्रह्मा ईश्वर या जगदीश्वर विदित योग मुनिनाथ मुनीश। विमल ज्ञानमय या मक्रध्वज जगन्नाथ जगपति जगदीश, इत्यादिक नामों कर माने संत निरंतर विभु निधीश। ज्ञान पूज्य है अमर आपका, इसीलिए कहलाते बुद्ध, भुवन त्रय के सुख संवर्धक अतः तुम्ही शंकर हो सुत। मोक्ष मार्ग के आद्य प्रवर्तक अतः विधाता कहे गणेश, तुम सब अवनी पर पुरुषोत्तम और कौन होगा अखिलेश। तीन लोक के दुख हरण करने वाले हे तुम्हें नमन, भूमंडल के निर्मल भूषण आदि जिनेश्वर तुम्हें नमन। हे त्रिभुवन के अखिलेश्वर हो तुमको बारंबार नमन, भवसागर के शोषक पोषक भव्य जनों के तुम्हें नमन। गुण समुद्र एकत्रित होकर तुझ में यदि पा चुके प्रवेश, क्या आश्चर्य न मिल पाए हो अन्य आश्रय उन्हें जिन्हें। देव कहे जाने वालों से आश्रित होकर गर्वित दोष, तेरी ओर न झांक सके वे स्वप्न मात्र में हे गुण कोश। उन्नत तरु अशोक के आश्रित निर्मल किरणोन्नत वाला, रूप आपका दिखता सुंदर तम हर मन हर छवि वाला। वितरक किरण निकर तम हारक दिन कर घन के अधिक समीप, नीलांचल पर्वत पर होकर नीरांजन कर ताले दी। मणिमुक्ता किरणों से चित्रित अद्भुत शोभित सिंहासन, कांतिमान कंचन सा दीप्ता जिस पर तव कमनीय बदन। उदयाचल के तुंग शिखर से मानो सहस्त्र रश्मि वाला, किरण जाल फैला कर निकला हो करने को उजियाला।
ढुरते सुंदर चवर विमल अति नवल कुंद के पुष्प समान, शोभा पाती देह आपकी रौप्य धवल सी आभावान। कनकाचल के तुंग श्रृंग से झर झर झरता है निर्झर, चंद प्रभा सम उछल रही हो मानो उसके ही तट पर। चंद प्रभा सम झल्लरियों से मणिमुक्ता मैं अति कमनी, दीप्तिमान शोभित होते हैं सिर पर छत्र त्रय भवधी। ऊपर रहकर सूर्य रश्मिका रोक रहे हैं प्रखर प्रताप, मानो वे घोषित करते हैं त्रिभुवन के परमेश्वर आप। ऊंचे स्वर में करने वाली सर्व दिशाओं में गुंजन, करने वाली तीन लोक के जन जन का शुभ सम्मेलन। पीट रही है डंका हो सत धर्मराज की नित जय जय, इस प्रकार बज रही गगन में भेरी तव यश की अक्षय। कल्प वृक्ष के कुसुम मनोहर पारिजात एवं मंदार, गंधोदक की मंद वृष्टि करते हैं प्रमुदित देव उदार। तथा साथ ही नभ से बहती धीमी धीमी मंद पवन, पंक्ति बांध कर बिखर रहे हो मानो तेरे दिव्य वचन। तीन लोक की सुंदरता यदि मूर्तिमान बन कर आवे, तन भामंडल की छवि लख कर तव सन्मुख शर्मा जावे। कोटि सूर्य के ही प्रताप सम किंतु नहीं कुछ भी आता, जिसके द्वारा चंद्र सुशीतल होता निष्प्रभ अपने आप। मोक्ष स्वर्ग के मार्ग प्रदर्शक प्रभुवर तेरे दिव्य वचन, करा रहे हैं सत्य धर्म के अमर तत्व का दिग्दर्शन। सुनकर जग के जीव वस्तुता कर लेते अपना उद्धार, इस प्रकार परिवर्तित होते निज निज भाषा के अनुसार। जगमगात नख जिसमें शोभे जैसे नभ में चंद्र किरण, विकसित नूतन सरसी रूह सम हे प्रभु तेरे विमल चरण। रखते जहाँ वहाँ रचते हैं स्वर्ण कमल सुर दिव्य ललाम, अभिनंदन के योग चरण तब भक्ति रहे उसमें अभिराम। धर्म देशना के विधान में था जिनवर का जो ऐश्वर्य, वैसा क्या कुछ अन्न कुदेवों में भी दिखता है सौंदर्य। जो छवि घोर तिमिर के नाशक रवि में है देखी जाती, वैसी ही क्या अतुल कांति नक्षत्रों में देखी जाती। लोल कपोलों से झरती है जहाँ निरंतर मद की धार, होकर अति मदमत्त की जिस पर करते हैं भौरे गुंजार। क्रोधासक्त हुआ यो हाथी उद्दत रावत सा काल, देख भक्त छुटकारा पाते पाकर तो आश्रय तत्काल। छत विच्छत कर दिए गजों के जिसने उन्नत गंडे स्थल, कांतिमान गज मुक्ताओं से पाट दिया हो अवनी तल। जिन भक्तों को तेरे चरणों के गिर की हो उन्नत ओट, ऐसा सिंह छलांगे भर कर क्या उस पर कर सकता चोट। प्रलय काल की पवन उड़ाकर जिसे बढ़ा देती सब ओर, फिके फुलिंगे ऊपर तिरछे अंगारों का भी हो जोर। भुवनत्रय को निगला चाहे आती हुई अग्नि भवकार,
प्रभु के नाम मात्र जल से वह बुझ जाती है उस ही बार। कंठ को किला सा अति काला, क्रोधित हो फण किया विशाल। लाल लाल लोचन करके यद झपटे नाग महाविकराल। नाम रूप तव अहिदमनी का, लिया जिन्होंने ही आश्रय। पग रख कर निशंक नाग पर, गमन करें बे नर निर्भय। जहाँ अश्व की और गजों की चीत्कारें सुन पड़ती घोर। सूरवीर नृप की सेनाएं रब करती हों चारों ओर। वहाँ अकेला शक्तिहीन नर जप कर सुंदर तेरा नाम। सूर तिमिर सम सूर सैन्य का कर देता है काम तमाम। रण में भालों से वेदित गज तन से बहता रक्त अपार। वीर लड़ाकू जह आतुर है रुधिर नदी करने को पार। भक्त तुम्हारा हो निराश तह लकर सेना दुर्जय रूप। तो पादार बिंद पा आश्रय जय पाता उपहार स्वरूप। वह समुद्र की जिसमें होवे मच्छ मगर एवं घड़ियाल। तूफान लेकर उठती होवे भयकारी लहरें उत्ताल। भ्रमर चक्र में फंसा हुआ हो बीचों बीच अगर जलयान। छुटकारा पा जाते दुख से करने वाले तेरा ध्यान। असहनीय उत्पन्न हुआ हो विकट जलोदर पीड़ा भार। जीने की आशा छोड़ी हो देख दशा पर दयनीय अपार। ऐसे व्याकुल मानव पाकर तेरी पद रज संजीवन। शास्त्र लाभ कर बनता उसका काम देव सा सुंदर तन। लोह श्रृंखला से जकड़ी हो नक से सिक तक देह समस्त। घुटने जंघे छिले बेड़ियों से अधीर जो है अति त्रस्त। भगवन ऐसे बंदी जन भी तेरे नाम मंत्र की जाप। जप कर गत बंधन हो जाते क्षण भर में अपने ही आप। बसवेश्वर के गुण स्तवन का करते निस दिन जो चिंतन। भय भी भयाकुलित हो उससे भग जाता है स्वामिन। कुंजर समर सिंह शोक रुज यही दावानल कारागार। इनके अति भीषण दुखों का भी हो जाता क्षण में संहार। हे प्रभु तेरे गुणोद्यान की क्यारी से चुन दिव्य ललाम। गूती विविध वर्ण सुमनों की गुणमाला सुंदर अभिराम। श्रद्धा सहित भविक जन जो भी कंठावरण बनाते हैं। मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी पाते हैं। मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी पाते हैं। मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी पाते हैं।